Morning, everyone. I hope everyone is great. Amazing. So, class, वैसे बता दूं, this is not the mic. आज हम क्लास में थोड़ा सा आरजे वाली फीलिंग लेके आएंगे. Okay, class. So today I welcome you all to an academy platform. We will be focusing on is matter around us pure? क्या matter हमारे आसपास pure है? हर कोई प्योर प्योर हर चीज पे फोकस करता है कि हमें तो प्योर ही सामान चाहिए. आज तो हम इम्प्योर नहीं, हम प्योर ही पियेंगे. सब चीज प्योर चाहिए. क्या है कि नहीं है? हमने फर्स्ट लेशन में ये पढ़ा था, 01 जो इससे पहले वाली जो क्लासेस थी, हमने पढ़ा था कि मैटर जो है क्या प्योर होता है, क्या इम्प्योर होता है. बहुत सारी चीजें पढ़ी थी, राइट? आज हम और आगे फर्दर पढ़ेंगे इसी चैप्टर के अंदर बहुत डिटेल में. सो क्लास, जो आज फर्स्ट टाइम क्लास ले रहे हैं, जो भी बच्चे, सो प्लीज डोंट टेक टेंशन. आप बिल्कुल ये टेंशन मत लो कि आज तो हम फर्स्ट टाइम ले रहे हैं, क्या मैम पढ़ाएंगे, अभी तो समझ नहीं आएगा. डोंट टेक टेंशन, वी विल बी लर्निंग इन अ फन वे, राइट? एंड आपको जो भी मैं अभी टॉपिक पढ़ाने वाली हूँ, आपको यू समझ आएगा. आफ्टर दिस सेशन यू कैन सी माय फर्स्ट क्लासेस आल्सो, आफ्टर यू नो फर्स्ट लेसन ऑफ दिस चैप्टर यू कैन सी दैट आल्सो, सो दैट यू कैन हैव अ बेटर अंडरस्टैंडिंग. ओके क्लास, so before starting I just quickly introduce myself. So I am Rashmi Yadav and I am graduated from Lady Shriram College for Women. Currently I am a TGT teacher and simultaneously I am an academy educator also in K-12 category, and I taught many students on both the platform, online and offline. So here I am to teach you and to make you masters of science. Yes, class. Now you know, I'll just tell you about this Unacademy. Unacademy is one of the best and the biggest platform for study. So what you can do, go and take the subscription, right? Go and take the subscription. You will get the flat 10% off. Just use this code. This code is activated. You can use this code RAY10 and you will be getting flat 10% off. So download the Unacademy Learners app. That is easily available on Play Store app. So you can download it और फिर आप ये वाला कोड यूज कर लो. ये एक्टिवेट है, ये जो कोड है, यू कैन यूज दिस कोड एंड यू विल बी गेटिंग 10% ऑफ, फ्लैट 10% ऑफ. फॉर एग्जाम्पल क्लास, जस्ट सी ओवर हियर, यू विल बी गेटिंग अ लिस्ट लाइक दिस, 9 to 10, 9, 10, 11, 12 सब्सक्रिप्शन. So 48 month, it will be costing you around 833. But if you will be applying this code RAY10, then it will be costing you 750. So this is for your benefit. आपको 833 से 750 per month आप pay करोगे. Use this code and take the subscription. 750 and 48 month तक आगे सोचने की जरूरत नहीं है, right? आपको whatever you feel like. 12 month, 15 month, 18 month, 3 month, 6 month, 36 month, any month, according to your comfortable, please take your subscription of an academy and just enrolled into it. You will love to study. All the educators in an academy are there for you. Jo bhi doubt hai, aapke bahut hi basic se clear kare jayenge. Okay, class? Theek hai. So yesterday, what we studied about, you know, is matter around us pure. हमने इसके अंदर क्या क्या पढ़ा था? Matter, हमने ये देखा था, pure substance है और impure substance है. Matter is divided in pure and impure substance. Pure क्या होता है? मैंने क्या बोला था कि जो भी, जैसे मैंने I gave this example that I have an iron ore and these iron ore are made up of one particle, right? Iron. So एक ही पार्टिकल से बने हैं, दैट इज अ प्योर सब्सटेंस एंड इट्स नॉट कंपल्सरी एक से बने हैं. मान लो वाटर, वाटर एक ग्लास के अंदर वाटर है, ये भी मैं बोल रही हूँ प्योर है. क्यों? क्योंकि ग्लास के अंदर पूरा जो पानी है यूनिफॉर्म है कि नहीं है? H2O, ये पूरे में, पूरे ग्लास पानी में, फुल ग्लास ऑफ वाटर इज फुल ऑफ दिस एलिमेंट H2O, सो यूनिफॉर्म प्योर सब्सटेंस. ओके, अंडर प्योर सब्सटेंस we discuss about element. हमने elements के बारे में पढ़ा and compounds के बारे में पढ़ा, right? In element we discuss about atomic and molecular. हमने ये बिल्कुल first class में study किया था, atom क्या होते हैं, molecule क्या होते हैं, है ना? So आपको अगर मैं बताऊँ atomic element, जैसे मान लो हमारा हो गया iron. Iron is one element, right?
सिल्वर ले लो, सिल्वर इज अनदर एलिमेंट। तो क्लास ये जो एलिमेंट है इनके एटम्स जो होते हैं, एटम किनको बनके मिलते हैं, इलेक्ट्रॉन हो गए, प्रोटॉन हो गए, न्यूट्रॉन हो गए, ये सबको मिलाकर हमारे एटम बनते हैं। एटम इज द स्मॉलेस्ट यूनिट, सबसे छोटी यूनिट में एटम होती है। ओके, एटम को मिला मिला के क्या बना, मॉलिक्यूल बना। सो एटम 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 मिला जाओ मिला जाओ मिला जाओ, बन गया हमारा मॉलिक्यूल। सो हमने बोला था O2, हमने बहुत सारे एटम मिला लिए, हमारा बन गया मॉलिक्यूल। ओके, प्योर सब्सटेंस में आई सेड कंपाउंड। व्हाट डू यू मीन बाय कंपाउंड? कंपाउंड बेसिकली यहाँ पर एक एलिमेंट है, राइट? बेसिकली नाउ आई एम राइटिंग ओवर हियर H2O। दो एलिमेंट को मिलाकर कुछ कंपाउंड बन रहा है, H2O, CO2, राइट? दीज आर कंपाउंड, राइट? सो कंपाउंड के अंदर मॉलिक्यूल इज दिस, जिसमें दो एलिमेंट को मिलकर एक कंपाउंड बनता है। यहाँ पर एलिमेंट में मॉलिक्यूल का क्या मतलब है, दो से ज्यादा एक एलिमेंट मिलके यूनिफॉर्म होना चाहिए, राइट? ओके, ऑक्सीजन हो गया, दो ऑक्सीजन, बहुत सारे हमारे एटम्स और एलिमेंट्स मिल रहे मिल रहे मिल रहे, सो हमारा ये क्या हो गया, O2, दिस इज मॉलिक्यूल। एटॉमिक, एटॉमिक इज द स्मॉलेस्ट यूनिट, राइट? इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन को मिलाते जाओ मिलाते जाओ मिलाते जाओ, एटम बनता। समझ आया? ये हमने कल पढ़ चुका था, जो भी बच्चे फर्स्ट टाइम क्लास लगा रहे हैं इसको डिटेल में आप लास्ट वाली क्लास देख सकते हो, आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। इम्प्योर सब्सटेंस, क्लास मैंने ये बोला था इम्प्योर सब्सटेंस, ये मानो आपके पास है हल्दीराम का पैकेट, ठीक है? ओ माय गॉड, हल्दीराम, पानी आ गया मैम मुंह में। हल्दीराम का पैकेट आपके पास, क्या होता है इसमें, है ना? नमक भी है, पता नहीं क्या क्या है, नमक है, मूंगफली है, कैश्यू है, बहुत सारी चीज है। मैम ये तो मिक्सचर है, दिस इज इम्प्योर मिक्सचर है, बहुत सारे कॉम्पोनेंट्स है, राइट? दिस इज मिक्सचर। इसके अंदर भी हमने बहुत सारे टाइप पढ़े थे, फॉर एग्जाम्पल हमने भी डिस्कस अबाउट दिस होमोजीनस। होमोजीनस मतलब होमो का मैंने बताया था सेम, बेसिकली सेम सब्सटेंस। मान लो आई हैव अ लेमिनेट, मैंने लेमिनेट बनाया, यू कैन टेल कि मैम लेमिनेट में चलो एलिमेंट्स तो अलग अलग है, पानी और नींबू का है, राइट? और आपने थोड़ा सॉल्ट भी मिला दिया, सो यू कैन टेल दैट आफ्टर मिक्सिंग इट अप, आप ये नहीं बता सकते ये सॉल्ट जा रहा है, अरे ये रहा जा रहा नींबू, पानी ये रहा, नहीं बता सकते, वो सारा क्या हो गया, मिक्स हो गया, सेम कॉम्पोनेंट बन गया, राइट? सो क्या बन गया, वो होमोजीनियस सब्सटेंस। हेट्रोजीनियस इसका बिल्कुल उल्टा, बिल्कुल उल्टा। हेट्रो, हेट्रो मतलब डिफरेंट, हेट्रो मतलब डिफरेंट सब्सटेंस। सो बेसिकली हमने एक ग्लास लिया, उस ग्लास में हमने डाल दिया मिट्टी, मड, सोयल हमने डाल दिया, व्हाट विल हैपन, चॉक पाउडर डाल दिया, व्हाट विल हैपन, आप बता पाओगे? थोड़े से टाइम में मड विल बी एक्युमुलेटेड, नीचे हो जाएगी, सेटल हो जाएगी। यू कैन टेल दैट मैम ये रहा पानी ये रहा मड, बता सकते हो? हाँ मैम बिल्कुल बता सकते हैं। दिस इज इम्प्योर सब्सटेंस, हेट्रोजीनस होमोजीनस, दैट्स इट, बिल्कुल। ये हम कल कर चुके थे, ये जितना भी मैंने समराइज कराया है अभी, ये वी डिड दिस इन द लास्ट क्लास। ओके क्लास, सो टुडे वी विल बी डिस्कसिंग मोर अबाउट होमोजीनियस एंड हेट्रोजीनियस। मैं आपके लिए यहाँ पर लिख देती हूँ, होमो मतलब सेम और हेट्रो मतलब डिफरेंट, ठीक है? आपको याद रहेगा कि सेम सब्सटेंस होते हैं यू कैन डिफरेंशिएट, हेट्रो में यू कैन डिफरेंशिएट कि ये कोई और मैटर है एंड ये दिस इज सम अदर मैटर, राइट? होमो को याद रख लो, होमो जैसे होम होता है ना, होम, घर में सारे लोग एक जैसे ही होते हैं, राइट? सो यू कैन लर्न बाय दिस, हल्की हल्की छोटी छोटी ट्रिक्स होती हैं, यू कैन लर्न इट बाय दैट। होमो, होमो को आप होम के साथ रिलेट कर लो, इन विच सारे जो लोग हैं एक जैसे ही होते हैं, राइट? सो सेम, ऑल द एलिमेंट्स आर मिक्स्ड इट अप, यू कैन डिफरेंशिएट, ओके? तो सेम एंड दिस इज डिफरेंट। सो क्लास नाउ I am saying that there are some other types of homogeneous and heterogeneous. Homogeneous is further divided into solution, solution, true solution, and heterogeneous is further divided into collide, collided solution भी बोल सकते हैं, and suspension. अभी बिल्कुल भी, अभी I won't be telling you anything.
ये ना बेटा सोल्यूशन होता है, ये होता है सोल्यूशन, और लाइट्स का ना डेफिनेशन ये होता है, और जाओ और याद कर लो। नो, ऐसे हम नहीं करेंगे। मैं आपको एक एक्सपेरिमेंट करके दिखाती हूँ, आप देखो उस एक्सपेरिमेंट को, एंड देन यू विल बी टेलिंग मी ईच प्रॉपर्टी ऑफ ईच टाइप, राइट? सोल्यूशन मैम, ये सोल्यूशन है, ये सोल्यूशन क्यों है, कोलाइड ये कोलाइड क्यों है, हमें यूं आ जाएगा, बिल्कुल रटने की जरूरत नहीं है, ठीक है क्लास? सो नाउ वी विल बी डूइंग एक्सपेरिमेंट। आई टुक वन ग्लास, एक ग्लास ले लिया मैंने, एंड आई जस्ट फिल इट विद वाटर, मैं इसको पानी से फिल कर, ठीक है? ओके, सो आई फिल्ड इट अप विद, ओके फॉर एग्जांपल हाफ अ ग्लास, आई फिल्ड इट विद वाटर, हाफ ग्लासेस वाटर। नाउ व्हाट आई विल डू, नाउ आई ऐड अ लिटिल बिट सॉल्ट इनटू इट, ठीक है? सो नाउ आई एम एडिंग अ सॉल्ट, यू कैन सी ओवर हियर, आई एडेड सॉल्ट, ओके, आई कैन ऐड मोर, अ लिटिल बिट वीक, आई कैन ऐड मोर, ठीक है? सो क्लास नाउ आई जस्ट स्टिर इट अप, राइट? ओके, राइट नाउ आई डोंट हैव एनी स्पून, राइट नाउ आई डोंट एनी स्पून, बट इट जस्ट दैट यू कैन स्टिर इट अप, थोड़ा सा इसको मिक्स कर लो, राइट? ओके, नाउ क्लास अभी इसका सोल्यूशन आप देख पा रहे हो, जस्ट सी दिस सोल्यूशन, क्या बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है? आई कैन यू सी मी, आई कैन सी यू, मुझे ये स्क्रीन दिख रही है इससे। ओके, जस्ट गिव मी अ सेकेंड, लेट मी मिक्स इट अप। ग्रेट, सो क्लास नाउ हैव अ लुक, आई एम मिक्सिंग इट अप, अगर ये पानी गर्म होता तो ये और जल्दी डिजोल्व हो जाता, राइट? अभी ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे पानी है तो ये अपना टाइम ले रहा है डिजोल्व होने में। ओके क्लास, नाउ ऑल सॉल्यूशन गॉट डिजोल्व, पूरा सॉल्ट हो गया डिजोल्व, राइट? कैन यू सी दैट, अभी देख पा रहे हो मेरे को, बिल्कुल ये क्या है, ट्रांसपेरेंट है, ठीक है? आप मेरे को देख पा रहे हो, इससे इसके गोइंग थ्रू आप देख पा रहे हो, मुझे स्क्रीन तो दिख रही है, राइट? सो दिस इज वन पार्ट, अभी मैं बताऊंगी नहीं कौन सा क्या है। नाउ अभी हमने एक और ग्लास लिया, इसको भी हम पानी डाल लेते हैं, देखो मैंने वाटर डाल लिया, नाउ विल ऐड मिल्क इन टू इट, दिस इज मिल्क, विल ऐड मिल्क एंड वी विल सी व्हाट विल हैपन, हैव अ लुक, आई एम एडिंग मिल्क, और आई स्टेर इट अप। ओके क्लास, कैन यू सी दी सोल्यूशन, द कलर ऑफ दिस सोल्यूशन मिल्क ऐड करने के बाद हाउ दी सोल्यूशन इज, ओके देख लो। नाउ वी हैव टू सैंपल्स, नाउ वी आर टेकिंग अनदर लास्ट सैंपल, आई एम फिलिंग वॉटर अगेन इन टू दी एम्प्टी ग्लास, या ग्रेट, एंड Now what? Now I will put some mud. मिट्टी है, I will put some mud into it. So I'm putting a mud. You can see over here. I can put it more. Okay. मड में देखो, मड हमने पढ़ा था इन इम्प्योर होता है, क्या क्या मड में होता है, देखो क्या ये क्या क्या मड के अंदर होता है। ओके, मैंने मड डाल दिया है, and now I am mixing it up. देखो क्या हो जाएगा, मैंने कर दिया इसको मिक्स, हो गया मिक्स। बस नाउ हैव अ लुक, कैन यू सी द कलर ऑफ द सॉल्यूशन, देख पा रहे हो? Now, as these three solution are here in front of us, इसमें हमने सॉल्ट ऐड करी थी,
इसमें हमने सॉल्ट ऐड किया था, इसमें हमने मिल्क एंड इसमें हमने मड सॉइल। क्लास सी द डिफरेंस, सी द डिफरेंस इन कलर एंड एवरीथिंग। देखो आप ये क्या है, ये कैसा है, ये कैसा, देख लो एक बार सारा, देख रहे हैं? ठीक है, नाउ वी विल बी स्टडिंग अबाउट व्हाट वाज सॉल्यूशन। ये हमने पढ़ा था, सॉल्यूशन होता है, कोलाइड्स होता है, सस्पेंशन होता है। क्या है ये ट्रू सॉल्यूशन? ट्रू सॉल्यूशन क्लास इज दिस, ट्रू सॉल्यूशन इज दिस। मैं आई कैन सी यू, दिस इज ट्रांसपेरेंट, यू कैन सी मी थ्रू दिस ग्लास। अगर मैं इस ग्लास से देखूं सो वी बोथ आर विजिबल टू ईच अदर, राइट? ट्रांसपेरेंट है क्योंकि, सो दिस इज ट्रू सॉल्यूशन। ओके, नाउ अनदर थिंग, इफ आई एडेड मिल्क, मिल्क ऐड मैंने कर दिया, क्या है ये? दिस इज कोलाइडल सॉल्यूशन। मैंने वहां देखो स्क्रीन पे क्या हो रहा है, वहां पर ऑयल ऐड हो रहा है। ऑयल में आप सॉप वाटर ऑयल ऐड कर लो, आप मिक्स करो उसको, ऐसा ही कुछ सॉल्यूशन बनेगा, राइट? ऑयल भी और होगा इसमें, सो दैट इज कोलाइडल सॉल्यूशन। एंड यू कैन सी दिस, सी ओवर हो, मड, मड एंड वाटर आर मिक्स्ड अप। अगर मैं थोड़ी देर और इसको ऐसे स्टेबल पे रखती हूँ तो मेरी मड नीचे एक्युमुलेट हो जाएगी, नीचे इकट्ठी हो जाएगी, राइट? सो दिस इज सस्पेंशन, ग्रेट, समझ आ गया? ये सारे देखो, ओके, अभी हम इसको साइड में रखते हैं। क्लास नाउ अनदर थिंग इज, ये जो था मैंने अभी आपको बताया, दिस सॉल्यूशन इज ट्रू सॉल्यूशन, ट्रू सॉल्यूशन, दिस सॉल्यूशन इज कोलाइडल, दिस इज सस्पेंशन, राइट? सो वी गॉट टू नो, ट्रू सॉल्यूशन जो है बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होता है, यू कैन सी इट। ये थोड़ा सा जो है मिल्की है, ट्रांसलूशेंट है, राइट? और ये तो पूरा ओपेक है। I hope that you know what do you mean by transparent, translucent और opaque. नहीं पता, कुछ नहीं होता, हम अभी देखेंगे क्या होता है. Okay, उससे पहले हम देखते हैं particles. इसके अंदर glass मैंने mix हुआ, right? मैंने ऐसा लग रहा है तो normal पानी है. No, इसमें तो sugar भी added है. ठीक है? हमने ये first lesson में पढ़ा था matter in our surrounding उस chapter में पढ़ा था कि डिफ्यूजन, राइट? हमने पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? डिफ्यूजन प्रोसेस के बारे में। बेसिकली इस प्रोसेस में क्या होता है, अगर आपके पास पानी है और आप सॉल्ट इधर शुगर कुछ भी ऐड कर रहे हो तो बेसिकली द हाइट वॉन्ट बी इंक्रीज्ड। क्यों? क्योंकि वो मिक्सअप हो गए हैं, ऑयल द पार्टिकल आर मिक्सड अप, सो द हाइट इज वाटर, हाइट ऑफ द वाटर इज नॉट, you know, there is no increase in the height of the water, right? Sugar देखो, sugar है, water है, आपने sugar का particle इसके अंदर डाला, क्या हो गया? Evenly distribute हुआ, solution बन गया, evenly distribute हुआ, so this is true solution, right? And diffusion हो गया, diffusion, हमने पहले relate करो, सारे topics में relate करते हुए चला करो, कहीं पर भी diffusion हो गया, अरे diffusion हो गया, मिल गए particles, diffusion हो गया, ठीक है class? Now we will be seeing what about the particles in colloidal solution. We have milk particle. Okay, we have milk particle. Okay, I'll just write over here, not over here, I'll just write over here. Milk particle. I added into a water. These are water particles, right? These are water particles. Now, what will be the colloidal solution? कोलाइडल सॉल्यूशन क्या बनेगा? हमारे ये जो मिक्सअप होगा इसके पार्टिकल थोड़े से बड़े होंगे, जो सॉल्यूशन बनेगा उसके पार्टिकल थोड़े से सॉल्यूशन से बड़े होंगे। ठीक है, अभी तक इतना जानो, हम आगे और अच्छे से पढ़ेंगे, बस ये समझो सॉल्यूशन में पार्टिकल छोटे हैं, कोलाइडल में थोड़े से बड़े हो जाएंगे। ओके, नाउ वी विल बी सीइंग अनदर एग्जांपल, सस्पेंशन। व्हाट अबाउट सस्पेंशन? हमने लिया सॉयल पार्टिकल्स, हमने लिए सॉयल, ले लिया सॉयल, उसको हमने मिलाया वाटर में, हमने मिला लिया वाटर में, क्या बन गया हमारे पास? बन गया सस्पेंशन, बन गया सस्पेंशन।
इसके पार्टिकल्स और बड़े पार्टिकल्स हैं, बहुत बड़े बड़े पार्टिकल्स हैं सस्पेंशन के अंदर। ग्रेट, समझ आया? एक बार मैं वापस रिपीट कर देते हैं। सॉल्यूशन के छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। हमारे पास कोलाइडल के सॉल्यूशन से थोड़े से बड़े होंगे, थोड़े से बड़े, एंड सस्पेंशन में और बड़े पार्टिकल्स हमारे सस्पेंशन में होंगे। होंगे कि नहीं होंगे? पार्टिकल्स नहीं समझ आ रहा? हैव अ लुक, पार्टिकल्स दिख रहे हैं? पार्टिकल्स किसी में भी नहीं दिखेंगे। तीनों सॉल्यूशन में आपको पार्टिकल्स नहीं दिखने वाले। यू हैव टू यूज सम माइक्रोस्कोप और समथिंग कि आपको पार्टिकल्स दिखे। इसके पार्टिकल बहुत ही छोटे हैं ट्रू सॉल्यूशन, और इसके पार्टिकल थोड़े से ट्रू सॉल्यूशन से बड़े हैं। ठीक है, क्योंकि आपको थोड़ा सा अब दिखने लगा है, राइट? हल्के से पार्टिकल बड़े हैं, एंड इसके पार्टिकल सबसे बड़े हैं, बहुत बड़े, बिल्कुल ओपेक, बिल्कुल नहीं देख सकती मैं स्क्रीन को। यहाँ से आप बिल्कुल मेरे को नहीं देख सकते। अगर मैं इसको आगे रख दूँ, बिल्कुल ओपेक हो गया। बहुत बड़े पार्टिकल्स इसके हैं। आई होप पार्टिकल्स के डिस्ट्रीब्यूशन यू गॉट टू नो अबाउट पार्टिकल्स, राइट? ठीक है, नाउ क्लास, ये सी ओवर हियर, जो अभी हम पार्टिकल्स के बारे में बात कर रहे थे ना, सोल्यूशन का पार्टिकल देखो, छोटे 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 जो कितने सारे पार्टिकल्स हैं, इतने छोटे हैं दिख ही नहीं रहे हैं। कोलाइडल के हाँ, ये कैसे बड़े हैं? उससे थोड़े से बड़े हैं। सस्पेंशन के और भी बड़े पार्टिकल्स हैं, राइट? सो अगर हम पार्टिकल के साइज के बारे में बात करें तो साइज देखो, लेस देन 1 नैनोमीटर। भाई नैनोमीटर, भाई लेस देन 1 नैनोमीटर, तो इसके अंदर जो पार्टिकल है 1 नैनोमीटर से भी छोटे हैं। बिलीव यू, जस्ट दिस इज बियॉन्ड इमेजिनेशन, बहुत ही छोटे। ओके, हमारे पास इसके अंदर 1 से लेकर 100 नैनोमीटर के साइज के पार्टिकल्स, हल्का सा साइज इंक्रीज हो गया, 1 से लेकर 100 नैनोमीटर तक इसका साइज है पार्टिकल्स के। एंड इसके अंदर मोर देन 100 नैनोमीटर, 100 नैनोमीटर तो होगा ही होगा, उससे ज्यादा भी हो सकते हैं, मोर देन 100 नैनोमीटर। ठीक है, ओके, मैं ना इसको सामने रखती हूँ, आपको ना ऐसे ज्यादा अच्छे से समझ आएगा। ठीक है, देखो अब क्लास, नाउ हैव अ लुक। हमने बात तो कर ली पार्टिकल्स के साइज की, पार्टिकल के साइज की हमने बात कर ली, यू नो 1 नैनोमीटर, 1 से 100 नैनोमीटर एंड मोर देन 100 नैनोमीटर। अब हम बात करते हैं अपीयरेंस। अपीयरेंस की बात करूं, कैन यू से दिस ट्रांसपेरेंट? ये ट्रांसपेरेंट है? मैंने तो शुगर मिलाया इसमें, मैंने सॉल्ट मिला लिया, शुगर मिला लिया, ट्रांसपेरेंट रहेगा? मिल्क ऐड किया आप, मियोनीज ऐड करो, इधर यू कैन डू अनदर एक्सपेरिमेंट। क्या कर सकते हो आप, ऑयल ऐड करो और इसमें सॉप सॉल्यूशन डाल, देखो ट्रांसलूसेंट बन जाएगा। आप हल्का सा विजिबल है बट इतना भी विजिबल नहीं है, ओपेक, राइट? ट्रांसपेरेंट, ट्रांसलूसेंट, ओपेक। ओके, आपको अगर मैं रियल लाइफ की एग्जांपल्स दिखाऊं तो क्लास दिस इज ट्रांसपेरेंट, सी दिस इज ट्रांसपेरेंट, यू कैन सी मी, आई कैन सी यू, दिस इज ट्रांसपेरेंट। ओके, नाउ अनदर एग्जाम्पल, दिस इज ट्रांसलूसेंट, दिस इज ट्रांसलूसेंट, इतना भी क्लियर नहीं, राइट? है, लेकिन यू कैंट क्लियरली सी मी। दिस इज ओपेक, दिस इज ओपेक, यू कैंट सी मी, यू नो इफ आई एम शोइंग दिस, यू कैंट सी मी इफ आई एम स्टैंडिंग इन, इफ आई एम स्टैंडिंग बिहाइंड इट, दिस इज ओपेक। ओके, नाउ इफ आई टॉक अबाउट सेपरेशन, सो डज नॉट सेपरेट, व्हाई नॉट सेपरेट? ये जो है इसमें लिखा है डज नॉट सेपरेट, डज नॉट सेपरेट, सेपरेट और सेटल। देखो देखो यहाँ पर इसी की बात कर लो, यहाँ पर देख पा रही हूँ कितने अच्छे से सेटल हो रखा है नीचे, बिल्कुल इतना नीचे के पार्टिकल्स, ये पूरा सॉयल नीचे सेटल हो गया है और ये सेपरेट भी हो सकता है। ठीक है क्लास, फॉर एग्जाम्पल मैं क्या करूंगी, फिल्टर पेपर, सबने देखा फिल्टर पेपर, हम फिल्टर पेपर बनाते ना ऐसे राउंड करके, आप उसको बीकर के ऊपर रखो, आप लो ट्रू सॉल्यूशन, उसको आप फिल्टर पेपर से पास करो। ऐसा कभी होगा आपका पानी पानी चला गया, ऊपर सॉल्ट रह गया? नहीं होगा, कुछ भी कर लो आपका, इसको आप फिल्टर पेपर से
कभी आप सेपरेट नहीं कर सकते। ठीक है, आपको कोई और चीज चाहिए होगी, यू नो बहुत केमिकल प्रोसेसेस यू नीड इट, देन यू विल बी एबल टू जस्ट यू नो सेपरेट दिस वाटर एंड सॉल्ट। आपको केमिकल प्रोसेस चाहिए होगा, लेकिन अगर मैं इसको सिर्फ फिल्टर पेपर से बात करूं, सेपरेट कर सकते हो? नहीं कर सकते, पूरा सॉल्ट के साथ ही आपके बीकर में पानी ऐड हो जाएगा। अगर मैं ये ऐड करूं, ये भी अगर मैं फिल्टर पेपर से पास करूं, नहीं सेपरेट होगा। ये जो मिल्क के पार्टिकल हैं, वाटर के पार्टिकल हैं, ये बिल्कुल सेपरेट नहीं होंगे। ऐसा नहीं होगा ना मिल्क ऊपर रह गया एंड पानी नीचे चला गया, ना अब आप वो मिल्क पी सकते हो। नो, कभी सेपरेट नहीं होंगे, कैन नॉट सेपरेट। ओवर हियर दिस कैन बी सेपरेटेड, क्यों? क्योंकि पार्टिकल्स देखो, पार्टिकल्स कितने बड़े बड़े पार्टिकल्स हैं, राइट? इनके इतने बड़े पार्टिकल्स हैं, ये फिल्टर पेपर में अटक जाएंगे। सी ओवर हियर, ये सेटल हो गए, सेटल हो गए कि नहीं हो गए? नीचे की ओर सेटल हो गए। आप इसको फिल्टर पेपर से पास कराओ, जैसे पास करोगे सारी मिट्टी ऊपर रह जाएगी और आपका पानी नीचे आ जाएगा, राइट? अगर आपके पास फिल्टर पेपर नहीं है, यू कैन यूज सम नेट। आप अगर कोई भी नेट है उससे आप करके देखो, मिट्टी ऊपर आ जाएगी और आपके पानी नीचे चला जाएगा। फिल्टर पेपर और अच्छे से फाइन कर देता है पानी को, ठीक है? तो ये तो हमने बात कर ली सेपरेशन की। नाउ फिल्टरबिलिटी, ओके, यही बात हो गई, वही बात होगी। ये सेपरेशन और फिल्टरबिलिटी दोनों एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है। पास थ्रू द फिल्टर पेपर ये पास हो जाएगा, ट्रू सॉल्यूशन पासेस थ्रू द फिल्टर पेपर, कोलाइडल भी हो जाएगा, एंड पार्टिकल डू नॉट पास थ्रू फिल्टर पेपर। पार्टिकल इतने बड़े हैं, ये पास नहीं होगा फिल्टर पेपर से, ठीक है? ठीक है, ओके, माइक चेक, माइक चेक। आई होप दैट यू आर हियर विद मी, ठीक है? आगे क्लास, ओके। इफेक्ट ऑफ बीम ऑफ लाइट, व्हाट आई मीन बाय दिस, इफेक्ट्स ऑफ बीम ऑफ लाइट, मतलब मैम कुछ ना लाइट के बारे में बात कर रही है, बट क्या लाइट कैन पास थ्रू, स्कैटर लाइट, लाइट कैन नॉट, क्या मतलब? हम पढ़ेंगे इसके बारे में, डोंट टेक टेंशन। एग्जाम्पल देखो, मैंने ये सॉल्ट सॉल्यूशन दिखा दिया, ट्रू सॉल्यूशन हो गया। सॉल्ट ऐड कर लो, शुगर ऐड कर लो, दैट विल बी ट्रू सॉल्यूशन। आप पानी लो, उसमें आपने मिल्क ऐड कर लो या मियोनीज ऐड कर लो, मियोनीज तो सब खाते हैं ना, मियोनीज यू नो बहुत ही मोमोज है, मियोनीज कहाँ है भैया, मियोनीज ऐड करके देखो। फिर अगर आप इसके अंदर ऑयल और सॉफ्ट वाटर ऐड करके देखो, वो लाइडल सॉल्यूशन बन जाएगा। ये जो है, यू कैन ऐड मड, मडी वाटर, राइट? इधर यू कैन ऐड चोक, चोक होता है ना, टीचर्स यूज करती है, जो स्कूल में होता है वो जो है चोक पाउडर, आप यूज को इसको क्रश करके डाल दो मिक्स इट अप, क्या होगा? चोक पाउडर ऐसे ही नीचे इकट्ठा हो जाएगा, सेटल हो जाएगा, पानी ऊपर रह जाएगा। फिल्टर पेपर से पास कराओ, चोक ऊपर रह जाएगा, पानी आ जाएगा आपके पास बीकर में, है ना? सो आई होप यहाँ तक सबको क्लियर है कि क्या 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 प्रॉपर्टी है। किसी ने कोई रट्टा मारने की जरूरत ही नहीं है, सॉल्यूशन पता चल गया मैम, कोलाइडल पता चल गया एंड सस्पेंशन पता चल गया। क्लास, मैंने अभी बात करी थी, फॉर एग्जांपल यहाँ पर आ जाओ वापस, मैंने बात करी थी सॉल्यूशन क्या है, होमोजीनस। होमोजीनस कैन यू सी, इज इट होमोजीनस मैम? यस, हम बता ही नहीं पा रहे कहाँ पर सोल्ट है कहाँ वाटर है, दिस इज होमोजीनस। ओके, ये क्या है मैम, दिस इज हेट्रोजीनस। हम ये तो नहीं बता पा रहे कहाँ पर क्या है, बट दिस इज नॉट ट्रू सॉल्यूशन, क्योंकि ये दो मिक्सचर, दो दो पार्टिकल्स, हमने वाटर है, मिल्क भी डाल दिया, मिल्क के अंदर ही कितने पार्टिकल्स होते हैं, फैट हो गया एंड यू नो प्रोटीन हो गए, पानी हो गया मिल्क के अंदर, और सो इतने सबका मिक्सचर हो गया हेट्रोजीनस। कोलाइडल सॉल्यूशन क्योंकि ट्रांसलूसेंट है। सस्पेंशन, सस्पेंशन इज मैम ये तो ट्रांसलूसेंट है, ये तो नॉट ट्रांसलूसेंट, ये तो ओपेक है, ये तो पता ही चल रहा है, ये तो हेट्रोजीनस है, बिल्कुल ये डिफरेंट पार्टिकल्स हैं, बिल्कुल दिख रहा है ऊपर नीचे अलग अलग पार्टिकल्स, पानी रह गया ऊपर नीचे मिट्टी रह गई, हेट्रोजीनस। समझ आया व्हाई आई सेड होमोजीनस, व्हाई आई सेड हेट्रोजीनस? ओके, सो क्लास नाउ व्हाट आई मीन बाय दिस इफेक्ट ऑफ बीम ऑफ लाइट, क्या मतलब है इसका? सी दिस पिक्चर, मैंने यहां क्या लिया, एक पानी है नॉर्मल पानी, इसमें ऐड किया हमने मिल्क, मिल्क ऐड किया, देखो वापस से देखेंगे, ये एक पानी है, दिस इज ट्रू सॉल्यूशन। ट्रू सॉल्यूशन क्या मतलब, ट्रू सॉल्यूशन का, हमने पानी और हमने सॉल्ट ऐड कर रखा है, दिस इज ट्रू सॉल्यूशन।
इसमें हमने क्या किया, ये जो है दिस इज कोलाइडल, कोलाइडल सॉल्यूशन। बेसिकली मैंने क्या ऐड कर रखा है यहाँ पर, वाटर एंड मिल्क। तो व्हाट आई डिड, बेसिकली दिस इज द बीम ऑफ लाइट, लेजर है, आप घर पे ट्राई करो, लेजर ट्रू सॉल्यूशन पे ऐड करा, आपको वो रे नहीं दिख रही है, रे नहीं दिख रही है, बस यहाँ पर दिख रहा है कि हाँ पास हुई है। लेकिन इन कोलाइडल सॉल्यूशन यहाँ पर जब रे पड़ रही है लेजर की लाइट, आपको फुल वो लाइन दिख पा रही है, देखो ये लाइन रही और वो यहाँ जाके टच हो रही है एंड देन यहाँ जाके यहाँ टच हो रही है। कैन यू सी द डिफरेंस इन लाइट, यहाँ पर लाइट आपको पूरे बीच में दिख रही है, यहाँ पर आपको कुछ नहीं दिख रहा बीच में, राइट। ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल इतने छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं कि वो क्या कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल मैंने आगे यहाँ पर ऑब्जेक्ट रख दिया और मैं लाइट ऑन कर दू, टॉर्च ऑन करूँ, क्या होगा, क्या होगा मेरे लाइट, क्या होगा, दूर इधर आधी इधर चली जाएगी, आधी इधर जाएगी, फैलेगी लाइट। अगर मैं छोटी सी चीज रख दू कम फैलेगी, राइट, बहुत, अगर मैंने ये चीज रख दी, ये पॉइंटर, क्या होगा, कम फैलेगी, राइट। और अगर मैंने ये पॉइंट, ये इतना मोटा बेस रखा है तो ज्यादा फैलेगी। तो यही बात है, पार्टिकल्स इतने छोटे पार्टिकल्स हैं कि जब ये लेजर लाइट आ रही है कि वो यहाँ से यू नो ऐसे फैल ही नहीं रही है, स्कैटर ही नहीं कर रही है, और सीधी लाइट आपको यहाँ दिख रही है कि हाँ लाइट पास हुई है एंड आउट, इन और आउट, बीच में कहाँ है वो नहीं पता चल रहा, क्योंकि बीच में स्कैटरिंग नहीं हुई है। यहाँ पर जो है ओवर हियर, यहाँ पर आपको दिख रहा है, राइट, क्योंकि इसके पार्टिकल थोड़े से उससे क्या है, बड़े पार्टिकल्स हैं, हल्के से बड़े पार्टिकल्स हैं। तो जैसे ही मान लो ये बड़ा पार्टिकल है हमारे पास, ये आपने लाइट दी, ये लाइट आ रही है, ये लाइट आई, लाइट क्या जाएगी, ऐसे चली जाएगी, लाइट ऐसे चली जाएगी, फिर लाइट जाएगी कुछ आगे भी जाएगी, तो क्या होगी, ज्यादा हो गया, इतनी सी लाइट से अब इतना हो गया, राइट। अब हर एक पार्टिकल ये प्रोसेस कर रहा है, हर एक पार्टिकल ये प्रोसेस कर रहा है, क्या हो गया, तो वो बीम ऑफ लाइट दिखा रहा है, ठीक है। और छोटा सा पार्टिकल है, क्या होगा, हल्का सा इधर उधर चली जाएगी लाइट, राइट, तो वो इतना स्कैटर नहीं कर रही। हम अभी आगे इसके रिलेटेड आगे और पढ़ेंगे। ये तो सबने देखा होगा अपनी लाइफ में, हमने वही बात बोली थी क्लास, साइंस ना बहुत इंटरेस्टिंग होती है, बहुत ज्यादा आप अपनी लाइफ के साथ रिलेट कर सकते हो। ये देखा है, सूरज आ रहा है एंड आप सो रहे हो, लाइट आ रही है इतनी जोरों से आंख पे, आपको कमरे में दिख रहा है, अंधेरे कमरों में, कि लाइट की रेज आ रही है इतनी तेज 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 से, और आप पर्दा लगा देते हो, ठीक है। तो क्लास ओवर हियर, ये जो रेज है इनको क्या कहते हैं, टिंडल इफेक्ट। टिंडल इफेक्ट क्या होता है, टिंडल इफेक्ट, बेसिकली इफ अ लाइट इज पास थ्रू अ मीडियम एंड इट्स पाथ कैन बी सीन, उसका किसी मीडियम से लाइट आ रही है और उसका पाथ हमें दिख रहा है, लाइट ये आ रही है, यारी यहां तक आ रही है, दिख रहा है हमें पूरा पाथ, देन द सब्सटेंस इज सेड टू शो टिंडल इफेक्ट, दिख रहा है, दिस इज टिंडल इफेक्ट। कभी भी आपको अब लाइफ में ऐसे रेज दिख रही हैं, पाथ दिख रहा है आने का, टिंडल इफेक्ट हो रहा है, ठीक है, याद रखना दिस इज टिंडल इफेक्ट। एंड नाउ वी विल रिलेट दिस विद एक्सपेरिमेंट, इसको हम एक्सपेरिमेंट के साथ रिलेट करके देखते हैं। देखो मैंने क्या किया था, सॉल्यूशन लिया, अभी तो आई एम टीचिंग यू यू नो थ्रू दिस रिकॉर्डेड वीडियो, अगर मैं फुल आपको भी लाइव से दिखाती तो मैं आपको ना पूरा एक्सपेरिमेंट करके ना थोड़ा सा वैसा सेटअप करके दिखाती, राइट, अभी इतनी छोटी सी स्क्रीन पे इट्स नॉट पॉसिबल। तो ओवर हियर क्या है, लेजर लाइट आपने पुट करी, दिस इज ट्रू सॉल्यूशन, ट्रू सॉल्यूशन, बेसिकली आई एम अगेन टेलिंग, सॉल्ट प्लस वॉटर एड करा, क्या बना, सोल्यूशन बन गया। तो क्या हो रहा है, यू आर पुटिंग द लेजर लाइट, और ये लेजर लाइट आपका यहाँ तो लगा, ओके आई विल जस्ट इरेज दिस, थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाऊंगे नहीं तो, या देखो यहाँ पर आपकी लेजर लाइट यहाँ तो एड हुई है, ठीक है, वहां आपकी लेजर लाइट एड हुई है, नाउ बीच में लाइट नहीं दिख रही, नाउ द लेजर लाइट इज ओवर हियर, बहुत ही माइनर दिखेगा, अगर आपको दिख भी रही है बहुत ही माइनर, क्योंकि इसके पार्टिकल आर टू स्मॉल, बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, एंड देन यू आर एबल टू सी अ पॉइंटेड अ डॉट,
बिल्कुल एग्जैक्ट डॉट आप यहाँ पर देख पा रहे हो, देख पा रहे हो कि नहीं देख पा रहे हो, बिल्कुल एक डॉट। तो मतलब लाइट स्कैटर ही नहीं करी, जैसा आपने डॉट की लाइन भेजी थी, जैसी लेजर लाइट गई वैसी की वैसी लाइन आपको यहाँ पर बोर्ड पे शो हो रही है। ठीक है, नाउ इन कोलाइडर, कोलाइडर में क्या है, आपने रेज भेजी, यहाँ से आपने क्या भेजा, रे भेजा, लेजर लाइट भेजी, यहाँ पर टच हुई। कोलाइडर के पार्टिकल थोड़े से है बड़े, थोड़े से क्या है, बड़े पार्टिकल सर ट्रू सोल्यूशन से। नाउ इट विल स्कैटर द लाइट, लाइट क्या होगा, स्कैटर, राइट, लाइट स्कैटर होगी, हल्की सी इधर इधर जाएगी, आगे भी जाएगी, क्या हो रहा है देखो, हो रहा है डिफेक्ट आ गया, एक पॉइंट नहीं है इसकी तरह, थोड़ा सा हेजल सा हो गया, यहाँ पॉइंट है, यहाँ पर भी लाइट आ रही है, यहाँ पर भी लाइट आ रही है। सो दिस इज सीन इन कोलाइडल इफेक्ट, कोलाइडल में ये दिखता है, कोलाइडल सोल्यूशन में, ठीक है, जहां पर हमने मिल्क ऐड किया था। ओके, नाउ वी विल ऐड, वी विल सी इन सस्पेंशन, सस्पेंशन में क्या हो रहा है, हमने लेजर लाइट ऐड करी। अब मैंने क्या बोला था क्लास, दिस इज ओपेक, राइट, वो ओपेक है। अब ये जो ओपेक है आप मेरे को नहीं देख सकते, अगर मैं ओपेक ऑब्जेक्ट के पीछे खड़ी हूँ, ये भी ओपेक है, मैं यहाँ खड़ी हूँ, यू कैन सी मी, राइट, जितना भी पार्ट इस ओपेक ऑब्जेक्ट के पीछे है, यू कैन सी मी। ओके, यही चीज है, दिस इज ओपेक। तो ये जो आपकी लाइट है ये इतनी स्कैटर हो गई, इतने बड़े बड़े पार्टिकल्स है, वो हर जगह स्कैटर हो गई है, वो यहाँ तक पहुंची ही नहीं, यहाँ पर वो डॉट जो बनना था वो बना ही नहीं, क्योंकि लाइट ऑलरेडी स्कैटर हो चुकी है, वो ऑलरेडी ही यहाँ से ही जब लाइट एंटर हुई, देन एंटर होते ही पार्टिकल्स इतने बड़े हैं, देन स्कैटर्ड इट, चारों तरफ स्कैटर कर लिया, और हार्डली कोई लाइट आगे पहुंची, और पहुंची भी तो वहां यहाँ पॉइंट फोकस करा ही नहीं है। सो दिस इज सस्पेंशन, दिस इज ओपेक, सस्पेंशन में ओपेक होता है, कोलाइडल में ट्रांसलूशेंट, सोल्यूशन में ट्रांसपेरेंट। Got to know? Now, अब आप ये बताओ, ये बताओ, ये वाला इफेक्ट ऑफ बीम ऑफ लाइट, लाइट कैन पास थ्रू, बिल्कुल लाइट पास हो जाएगी, आपने डाला यहां से आपकी रे आई और बिल्कुल आपके वहां पर एक पॉइंट बन जाएगा। स्कैटर्स लाइट, एक आपने लिया कप और आपने यहाँ से लाइट डाली, ये दिस इज द बॉर्ड, क्या होगा, यहां तक लाइट तो गई लेकिन थोड़ी सी फैली हुई लाइट आएगी, राइट, लाइट कैन नॉट पास थ्रू, दिस इज ओपेक, ओपेक है ना, लाइट पास ही नहीं हो रही है, ठीक है, हो गई नहीं पास। ओके, सॉल्ट सॉल्यूशन, मेयोनीज एंड मडी वाटर, गॉट इट क्लास। नाउ अब आपको समझ आया टिंडल इफेक्ट क्या होता है, आपको पाथ मीडियम पता चल रहा है, कोई भी मीडियम से लाइट आ रही है, वेदर इट्स अ नेचुरल लाइट, वेदर इट्स अ लेजर, आपको उसका पाथ दिख रहा है, दैट इज टिंडल इफेक्ट। इसमें टिंडल इफेक्ट नहीं हो रहा है, इसमें हल्का सा आपकी लाइट स्कैटर कर गई है, इसमें बिल्कुल भी नहीं है, यहाँ पर आप रे ट्रैक कर सकते हो, राइट, आप रिले रे को क्या कर सकते हो, ट्रेस कर सकते हो, यस ये रे रे देखो ओवे हो, क्या तो नहीं देख पा रहे हो, देख पा रहे हो, एक मीडियम से लाइट आई है, आप लाइन को ट्रैक कर सकते हो, रे ऑफ लाइट, सो दिस इज टिंडल इफेक्ट। आप आई होप नाउ नोबडी विल मेक एनी मिस्टेक इन अंडरस्टैंडिंग व्हाट इज टिंडल इफेक्ट। लाइट दिखनी चाहिए भाई, पूरी रे कहाँ से आ रही, कहाँ एंड हो रही है, किसी भी मीडियम से आए उसे टिंडल इफेक्ट कहते हैं, ठीक है, क्या ये पार्टिकल कौन कौन से, एवरीवन राइट इन द चैट बॉक्स, मैंने ये अभी स्टार्टिंग से पढ़ा रही थी, ये पार्टिकल कौन कौन से पार्टिकल्स है, ये पार्टिकल ये एंड ये, दिस पार्टिकल जो सबसे छोटे पार्टिकल होते हैं वो हो गए ट्रू सोल्यूशन, राइट, ये हो गए कोलाइडल सोल्यूशन, कोलाइडल सोल्यूशन, एंड ये हो गए सस्पेंशन, सस्पेंशन जो ओपेक होते हैं, ट्रांसपेरेंट, ट्रांसल्यूशन, ट्रांस ओके ओपेक, राइट। सो स्कैटरिंग ऑफ लाइट, इसमें स्कैटर इतने नहीं होते, इसमें स्कैटर होते हैं, और इसमें भी स्कैटरिंग इतनी ज्यादा हो रही है, इतनी ज्यादा हो रही है कि वो एंड बोर्ड तक पहुंच नहीं पा रहे। अब मैं इसके आगे, मान लो अगर मैं इसके आगे एक और ग्लास लगा दूं और वो पूरा मड वाटर से भरा हुआ है, तो क्या होगा, यहाँ तो लाइट जाएगी, लाइट इधर नहीं आएगी, लाइट नहीं आएगी, क्योंकि ये जो पार्टिकल्स हैं, इन पार्टिकल्स ने क्या किया, लाइट को चारों तरफ स्कैटर कर दिया, ये गई ये इधर स्कैटर कर दिया, आगे जाने ही नहीं दे रही,
चारों तरफ स्कैटर। यहाँ पर क्या हो रहा है, बिल्कुल इतना छोटा है, यहाँ इतना स्कैटर हो जाएगा, राइट। फिर आगे चले गए, इतना स्कैटर हो जाएगा, फिर आगे चले गए, इतना स्कैटर हो गया। अब वो ऐसे करके आगे तो जा रहे, तो वो एक फोकस बन जाएगा। यहाँ पर हल्का सा स्कैटर ज्यादा होगा, हल्का सा स्कैटरिंग लाइट की ज्यादा होगी, और तभी आपके यहाँ पर जो फोकस बन रहा था पॉइंट का, वो थोड़ा सा हेजी था। यहाँ पर भी लाइट आ रही है, यहाँ पर भी लाइट आ रही है, लेकिन एक फोकस बन रहा है, लेकिन वो हेजी था। तो इसमें भी स्कैटरिंग है, इसमें भी हल्की सी स्कैटरिंग है, राइट, बहुत ही माइनर, और इसमें तो बहुत ज्यादा स्कैटरिंग है। टिंडल इफेक्ट आप इसमें देख पा रहे हो, टिंडल इफेक्ट का आपको लाइट बिल्कुल ऐसे रे दिख रही है, आपको एक कप के अंदर आते हुए और जाते हुए टिंडल इफेक्ट दिख रहा है। इसमें आपको नहीं दिख रहा है, और इसमें आपको इसमें दिखेगा, बहुत माइनर दिखेगा, इसमें तो बिल्कुल नहीं दिखेगा टिंडल इफेक्ट, क्योंकि बिल्कुल ही ओपेक है। ओपेक ऑब्जेक्ट में लगा के दिखा दो, मुझे दिखा दो, आप कैसे आप ये देखोगे कि स्कैटर आपकी जो टिंडल इफेक्ट है, लाइट ऐसे जा रही है, नहीं देख सकते, ठीक है। आई होप क्लास यहाँ तक सबको समझ आ गया है। हमने जितना भी पढ़ा है अभी तक मैटर के बारे में, प्योर क्या है, इम्प्योर क्या है, एंड अंडर दैट हमने जो होमोजीनस और हेटरोजीनस के बारे में पढ़ा है, होमोजीनस में सस्पेंशन ट्रू सल्यू होमोजीनस इज ट्रू सल्यूशन, एंड हेटरोजीनस में सस्पेंशन एंड कोलाइडल, इन तीनों के बारे में हमने प्रॉपर्टीज पढ़ी कि क्या क्या प्रॉपर्टीज है। सिर्फ एक एक्सपेरिमेंट से, उस एक्सपेरिमेंट को दिमाग में रखो, सारे आप प्रॉपर्टीज लिख सकते हो, किसके पार्टिकल बड़े हैं, किसके छोटे हैं, किसके मॉडरेट है, कौन ट्रांसपेरेंट है, क्या एज एंड एवरीथिंग, कौन फिल्टर हो सकता है। फिल्टर पेपर, यू कैन मेक, यू नो, यू कैन टेक आउट एनी पेपर, एनी फिल्टर पेपर, एंड यू कैन मेक इट इनटू अ फनल शेप। आप उससे पास करके देखो पानी को, आपको दिख जाएगा सस्पेंशन पार्टिकल्स आपके ऊपर रह जाएंगे और बाकी नीचे आ जाता है। हमने अभी तक इतना पढ़ा है क्लास। नाउ ये जो हमने पढ़ा था सल्यूशन, ट्रू सल्यूशन, राइट, ओवर हियर हमने क्या किया था, एक चम्मच सॉल्ट पानी में ऐड किया। ये जो एक चम्मच सॉल्ट है, एक एक चम्मच ही तो है भाई, एक छोटी, 1 टीस्पून, 1 टीस्पून, ठीक है, 1 टीस्पून। सो ओवर हियर दिस इज सॉल्यूट, सॉल्यूट कहते हैं उसको। एंड इतना ज्यादा पानी है, कितना सारा पानी, इतने सारे पानी में एक चम्मच सिर्फ सॉल्ट गई है, ठीक है, एक चम्मच सॉल्ट। सो इतने ज्यादा पानी को, आम ज्यादा जो चीज है उसको हम क्या बोलते हैं, सॉल्वेंट। ज्यादा बड़ा मीडियम जिसके अंदर आप छोटी सी चीज ऐड कर रहे हो, सॉल्ट एक चम्मच ऐड कर रहे हो, सोल्यूट। सो यू वी वॉन्ट बी सेइंग कि हम सॉल्ट डालेंगे, पानी में डालेंगे, सोल्यूशन बनेगा, बोल सकते हो, बट इन मोर टेक्निकल वर्ड्स आप ये बोलो, इफ यू विल बी एडिंग सोल्यूट, एनी सोल्यूट पार्टिकल इन टू द सॉल्वेंट, then a true solution will be made, right? Solute क्या हो गया? So solute is any quantity, any small quantity, right? Solute and solvent. बच्चे बहुत confused हो जाते हैं, solute क्या था, बड़ा था, छोटा था, solvent क्या था? याद रखो, solute and solvent, ठीक है? Solute is एक चम्मच salt थी and water पूरा solvent. ये तो हो गया true solution के बारे में, हमने जो पहला टाइप के बारे में पढ़ा था, ये हो गया हमारा ट्रू सॉल्यूशन के बारे में। नाउ कमिंग ऑन टू द नेक्स्ट टाइप, नेक्स्ट टाइप इज दिस कोलाइडल सस्पेंशन। बेसिकली पानी है, पानी है और कुछ पार्टिकल्स हैं, हमने मान लो मिल्क के पार्टिकल्स हैं, तो क्या ये डिस्पर्स्ड फेस, इसके अंदर मिल्क के पार्टिकल आर, जो भी पार्टिकल है मिल्क के आर डिस्पर्स्ड फेस, और दिस पानी होल वॉटर इज नोन एज डिस्पर्शन मीडियम। मीडियम तो है ही है, मीडियम डिस्पर्शन मीडियम, पार्टिकल आर डिस्पर्स्ड फेस, कोलाइडल में हम ये बोलते हैं डिस्पर्स्ड फेस एंड डिस्पर्स्ड मीडियम, डिस्पर्स्ड फेस, डिस्पर्स्ड मीडियम, ठीक है, ओके। नाउ इन सस्पेंशन, सस्पेंशन में क्या है, बेसिकली सस्पेंडेड पार्टिकल्स, ये जो है हमारे, देखो क्लास कितने अच्छे से सेटल हो गया है ना, सस्पेंडेड पार्टिकल्स, ये जो जितने भी पार्टिकल्स हैं, सस्पेंडेड पार्टिकल्स एंड सस्पेंडेड मीडियम, सस्पेंडेड मीडियम, सस्पेंडेड पार्टिकल, डिस्पर्स्ड फेस एंड डिस्पर्स्ड मीडियम। देखो कोलाइडल में और सस्पेंशन में, पूरे में पूरे पानी को क्या बोला जा रहा है, मीडियम, सस्पेंशन मीडियम एंड डिस्पर्शन, कोलाइडल मीडियम या डिस्पर्शन मीडियम, ठीक है, सस्पेंडेड पार्टिकल एंड डिस्पर्स्ड फेस इन ट्रू सॉल्यूशन, दैट इज सॉल्यूट
एंड सॉल्वेंट, सोल्यूट एंड सॉल्वेंट, ठीक है क्या? समझ आया क्लास सबको कि सोल्यूट क्या होता है, सॉल्यूट क्या है और सॉल्वेंट क्या है? याद रखना इन सब वाले वर्ड्स को जिसको मैं अंडरलाइन एंड सर्कल कर रही हूँ, सॉल्यूट सॉल्वेंट एक सोल्यूशन वाले में हमारा बनता है, एंड डिस्पर्स्ड फेज, डिस्पर्स्ड मीडियम, सस्पेंडेड पार्टिकल एंड सस्पेंडेड मीडियम, ये सस्पेंशन में है और ये कोलाइडन में है और ये सोल्यूशन में है। गॉट टू नो, बहुत बेसिक से हमने करा है, एक एक चीज पढ़ी है, सोल्यूट क्या है, सॉल्वेंट क्या है, होमोजेनस क्या है, हेटरोजेनस क्या है, ट्रू सोल्यूशन क्या है, कोलाइडल क्या है, सस्पेंशन क्या है, क्या उनकी प्रॉपर्टीज है, क्या स्कैटरिंग ऑफ लाइट है, क्या टिंडल इफेक्ट है, ए टू जेड हमने लाइन टू लाइन आपके एनसीईआरटी में जितना दे रखा था, बल्कि हमने एक्स्ट्रा भी और भी ज्यादा करा है। आप जाओ एनसीईआरटी ओपन करो, रीड इट वंस, आपको यू समझ आ जाएगा। अंडरलाइन सम एंड यू नो ऑल दी इंपॉर्टेंट टर्म्स जो भी मैंने यहाँ पे जैसे सोल्यूट कर रखा है, सॉल्वेंट कर रखा है, एंड लर्न इट। सोल्यूट और सॉल्वेंट में क्लास आई एम अगेन सेइंग कंफ्यूज नहीं होना है, सोल्यूट छोटा अमाउंट होता है, सॉल्वेंट ज्यादा अमाउंट होता है, याद रखना, ठीक है? डोंट गेट कंफ्यूज इन दिस एंड क्लास। सो एनी वन हैज एनी डाउट रिलेटेड टू इट, एनी डाउट, कुछ भी डाउट है पहले सेशन से, उसके पहली क्लास से, बिल्कुल चैप्टर वन से, यू कैन राइट इन द कमेंट बॉक्स। एंड डाउट ही नहीं है, अगर इफ यू वांट टू से समथिंग यू कैन राइट इन द कमेंट बॉक्स, कमेंट बॉक्स इज फॉर यू ऑल, राइट? एंड प्लीज लाइक माय सेशन इफ यू रियली लाइक्ड इट, राइट? एंड सो दैट आई कैन गिव यू मोर मोर एंड यू नो आई कैन अपलोड मोर चैनल मोर वीडियोस एंड यू कैन लर्न इट इन अ बेटर वे, एंड प्लीज शेयर इट and subscribe and class aa jati hai, aapko kya karna hai, go and download the Unacademy learners app and use this code RY10, moment you will download it use this code aap subscription list aapko dikhegi, aapke money will be reduced, right? It is you know it's the benefit of your own, so go and take it, and for the timing stay healthy and we will be seeing tomorrow, let's crack it.